मेरे पास यार, मेरे पास बंदा था। लूटा गया उसके में। कौन उतरा? वो देख वहां उतरा एक। वो देख इधर इधर हो रहा Watch था, out! वो आ रहा। नाम दे। Help! किसको दिया? इधर की चल रही फाइट में। Watch out! यार हेल्थ के नाम पर बैंडेज है भी को ना। आ जाओ सर्कल में चलो। बंदे को लूट कर लेते हैं अपन। हाँ टॉप पे Watch बंदे out! हैं यार। चला गया। आ जाओ सीधा घुस चलो ना, अपन चार है यार। वो हो रहा। आ जाओ थोड़ा कवर लेते हुए आ जाओ। ये Help! तेरी ये रहा। Watch out! नॉक कर दिया मेरे को। अंदर आओ जल्दी आओ। आया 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 आया, घुस गया। शिट भाई। नाइस नाइस। हेल्थ लूट लो, हेल्थ लूटर निकलो यहाँ से। Help! I got ये supplies! पड़ी ना यार, आगे सामने से पड़ी, निकल अब। इसको रिवाइव मत दा। रुक जा दादा, चल दादा। हाँ दादा, आराम से दीजिए दा। नॉक हो जाएगा पर ये जहाँ तक है। Help! शिट यार, हेल्थ निकल। मेरे पास आजा। निकल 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 सीधा। इधर क्यों निकल रहा है यार? उस मकान साइड से निकला ना, कवर है जिधर। देख सामने। मेरे पास आजा। बस यार, हेल्थ लगा अब। मेरे पास आजा। देख सामने सट है वो ऊपर। उस तरफ को ना, जरूरी को ना वो उस तरफ भी हो सका, जो तू एक तरफ ही देख रहा। मेरे पास आजा। 4 नंबर को रिवाइव दे रहा जा। हाँ तू कवर रख, देख किधर से देगा। 3 नंबर का देख। ये शायद छोटी सी टबरी में, इसमें देख। Help! अरे यार शिट भाई, ये छोटी वाली में। अरे उसमें नहीं, आ देख। हाँ ये सीधी ऊपर। अरे ये वाली देखना यार, ये वाली में इसमें है। जा चल जा, अब उनको पास जाया तो पेटी बनेगा या फिर बचेगा। सेफली जा थोड़ा। वो आया देख, इस घर में से आया। इधर इधर, अरे इधर नहीं, इधर इधर घर किधर है? हाँ ये रहा पीछे। आगे खतरा है। हाँ ये आया देख, 3 नंबर का ना आया। बस बस, फिनिश द, फिनिश द। पेटिया लूट, पेटिया लूट, पेटिया लूट, जल्दी से पेटी लूट। अरे भाई लूट निकल यार, बस निकल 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 निकल। इधर और साइड में निकला। गन लोड कर।
हीलिंग कर अब यहाँ पुणे में। ले पहले हेल्प ले ले यार। बस यही है क्या तेरे पास? कोई बात को ना, आराम से खेल। चिकन कौन मिला तो कोई बात को ना, बात की बात है। हेल्थ पूरी कर, तो आराम से बैठ पहले। ये छोटी टबरी में घुस जा, यही ललच डाले यहीं आराम से। भाई साहब 5 किल तो हो गए क्या? इस छोटे से केबिन का अंदर ही घुस जा, तो इसमें केबिन में मत जा चल, लोहे की है ये यार। चल घुस जा, अब गेट जोड़ ला बस। अब घुस जा आराम से, ये उठा। अब गन्ने लोड कर ले दोनों। सर्कल निकल। I got supplies. इधर नीचे किधर चल रही फायरिंग? इस पैराशूट खोलता ना भाई, पैराशूट खोल वो करे यार। नीचे ही रह, ऊपर मत जा। हाँ इधर रह जा, इस कोने पे सबसे बेस्ट है यहाँ। हेल्थ पूरी कर अब सबसे पहली तो यहाँ जीरा खा हाथ में। हेल्थ पूरी होगी। अब निकल, पीछे निकल आराम से। यूजी रखा हाथ में, तेरू की सर बता। ऊपर भी हो सका वो, ऊपर भी निकल। तू साइड में सर्कल निकल। अभी छड़ेगा कहाँ से ये तो देख। इधर और क्यों आ रहा? हाँ इधर और जा, जल्दी जा। सर्कल आगा ने यार, सड़े पागल बन रहा है यार। जा उधर और जा, जा उधर और जा। तू वो सर्कल में ही है, ऊपर है वो, ब्रिज पर गया हो। देख देख ऊपर रख नजर। बस अब यहीं रुक जा, यहीं रुक जा। आगे मत जा, यहीं रख। एक बारी का तो कवर। कूद रहा ये दादा। We are number 1. Victory belongs to us.